सोने किसी परिंदे से इंस्पायर होकर ये आवाज़ें निकालना सीखी हैं। इतनी देर से यही आवाज़ें निकाल रहा है बस। सोने किसकी कॉपी कर रहे हो? हाँ, ये कैसी आवाज़ें निकाल रहे हो आप आवाज़ें निकाल रहे हो? कू कू कू। मुझे सच में नहीं पता क्या आवाज़ें निकाल रहे हो सोने। कू कू। सोने से ना सारी उल्टी सीधी आवाज़ें निकलवा लो, है ना।